नहीं और लास्ट थोड़ा पीछे अंदर इसे ये एक पेशेंट है जो इंजर्ड हमारे पास लाया गया। ये इसका एक्सीडेंट हुआ ये बेहरामगला में। इसका नाम है इमरान अहमद, सरनाम शोकत अली आर और बेंच पुंछ। एज है इसकी 35 ईयर्स। तो इसको हेड इंजरी हुई है और बाकी इसको बाकी एक बाजू का इसका फ्रैक्चर हुआ लेफ्ट साइड का। उसको हमने यहाँ मैनेज कर दिया। मैनेज करने के बाद इसको सोरा हॉस्पिटल जो श्रीनगर में उनके जो पेशेंट के है ना जो अटेंडेंस थे उनकी हम ले जाना चाहते हैं, तो वहाँ हमने गाड़ी पर है ना प्रोवाइड करके उनको भेज। ये एक्सीडेंट सर शहर पे किस टाइम ये 2:30 बजे हुआ है।